हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आई गेम इन टेक। दोस्तों, आज हमारे पास आया है एक प्रोडक्ट एप्पल की तरफ से। प्रोडक्ट एप्पल की तरफ से ना कि हमें एप्पल की तरफ से मिला है। ये एप्पल का प्रोडक्ट है जो कि है एप्पल का मैजिक कीबोर्ड सेकंड जेन। तो दोस्तों, आज हम इसी प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करेंगे और आपको इसके कुछ फीचर्स दिखाएंगे। अनबॉक्सिंग में ही आपको मैं इसके कुछ फीचर्स दिखाऊंगा, इसका प्राइस बताऊंगा और आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक भी मिलेगा। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक करें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले रिसीव हो। और हमारी चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सपोर्ट करते रहिए। तो चलिए बिना कुछ देरी किए करते हैं हम सेकंड जेन एप्पल मैजिक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग स्टार्ट। तो दोस्तों, ये देखिए आईपैड मैजिक कीबोर्ड एप्पल की तरफ से। इसका मैन्युफैक्चरर जो है एप्पल है। ये देखिए इसका बॉक्स, इसकी पैकेजिंग देखिए। इस पे आपको आगे पीछे पहले आगे आप देखिए, आगे इसमें आपको फ़ोटो इसकी मिलेगी और बैक साइड से आपको इसकी कुछ फीचर्स, इसका प्राइस सब कुछ मिलेगा। और इस पे ये लिखा गया है कि ये किस जनरेशन के साथ कंपैटिबल है। तो करते हैं इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। दोस्तों, बॉक्स में आपको उतना कुछ खास नहीं मिलेगा, बस यही मैजिक कीबोर्ड मिलेगा तो और कुछ पेपर वर्क है। तो जब तक अनबॉक्सिंग इसकी कंप्लीट हो जाती है तो मैं आपको इसके कुछ फीचर्स बताऊंगा। सबसे पहली बात है कि इसमें आपको ये एक वर्सटाइल कंपेनियन है आईपैड प्रो एंड आईपैड एयर 4th जनरेशन के लिए। और दूसरी बात इसमें आपको बताऊंगा, इसमें आपको सबसे बेस्ट एक्सपीरियंस मिलेगी टाइपिंग की। आज तक आपने ऐसी एक्सपीरियंस नहीं देखी होगी आईपैड में। और इसमें आपको USB-C पोर्ट मिलता है चार्जिंग के लिए। मेन चीज़ यह है कि इसमें आपको बैकलिट कीज़ मिलती है और आपको इसमें फ्रंट और बैक प्रोटेक्शन दोनों साइड से मिलती है। थर्ड चीज़ यह है इसमें कि आपको इसमें न्यू फ्लोटिंग कैंटिलीवर डिज़ाइन है। ये आपको अपने हिसाब से आप अपने एंगल से एडजस्ट कर सकते हैं परफेक्ट व्यू के लिए। अब इसकी कंपैटिबिलिटी की बात करें तो कंपैटिबल जो है ये है आईपैड प्रो 11 इंच फर्स्ट एंड सेकेंड जनरेशन के साथ और आईपैड एयर 4th जनरेशन के साथ। तो मैं इसके प्राइस की भी बात करूं तो इसमें जो बॉक्स पे प्राइस दिया गया है वो दिया गया है 27,900, बट ये हमें शोरूम से मिला है 25,000 में। तो अभी इसकी जो प्राइस है वो है 25,000। ये देखिए मैंने इसमें आईपैड लगाया और ये देखिए मैं इस पर टाइपिंग भी कर रहा हूँ। तो दोस्तों, ये था सारा एप्पल की तरफ से जो मैजिक कीबोर्ड है उसके बारे में। तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और इस प्रोडक्ट के बारे में आप हमें ज़रूर कमेंट सेक्शन में ये भी बताइए कि आपको प्रोडक्ट कैसा लगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।